बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मुज़म्मिल तनवीर फ्राम टेक्निकल पाक और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक ज़बरदस्त वीडियो कंप्रेसर सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करें जो किसी भी वीडियो को इंतहाई कंप्रेस कर देगा और बिल्कुल उसी रिज़ल्ट में वो वीडियो रहेगी या उसमें आप चेंज भी कर सकते हैं। और उस सॉफ्टवेयर का आपको नाम बता देता हूँ। सबसे पहले आप गूगल ओपन करें और यहाँ पर सर्च करें हैंड ब्रेक या ये आ गया हैंड ब्रेक। यहाँ से हैंड ब्रेक ओपन सोर्स वीडियो ट्रांसकोडर, यहाँ से आप इसकी ओरिजिनल ये http handbrake.fr ये इसकी ओरिजिनल वेबसाइट है। यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लें और इसे इंस्टॉल कर लें। ये मेरे इंस्टॉल हुआ है। ये 1-2 MB का सॉफ्टवेयर है, छोटा सा। चलो मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ। ये कुछ इस तरह आपको ये शो होगा। कंप्यूटर मेरा थोड़ा सा स्लो है इसलिए ये ओपन हो जाएगा अभी थोड़ी देर में। चलो उतनी देर में आपको ये चीज़ दिखाता हूँ। ये मेरे पास एक वीडियो पड़ी है, ये इसका आप साइज देख लें, थोड़ा सा है 643 KB, ठीक है। अब इस साइज को ये देखना और कितना ये कंप्रेस करके यहाँ पर आपने ये इस तरह कुछ ओपन हो जाएगा। इस तरह की फाइल आपने फाइल पर क्लिक कर देना है, ये फाइल का, और यहाँ पर ये फाइल चूज़ करनी है पूरे कंप्यूटर में से। मैं ये चूज़ करूँगा यही फाइल जो आपको बताई थी मैंने। ये यहाँ पर आपने ये रेडी, ये यहाँ पर जो चीज़ करनी, फ़िल्टर करना है, वीडियो ऑडियो जो भी चीज़ इसकी एडिट करनी है ऑटोमेटिक, बस आपने ये ऑटोमेटिक पे लगा हुआ है सब कुछ, आपने ये रहने देना है। अगर आपकी मर्ज़ी है कि कुछ आगे पीछे कुछ चीज़ कमी पेशी करनी है, रिज़ल्ट में ये रिज़ल्ट वगैरह शो हो रहे हैं तो आप कर सकते हैं, वरना अगर नहीं करेंगे तो बिल्कुल उसी रिज़ल्ट में आपको कंप्रेस करके ये दिखाएगा। और सॉरी, ये मैंने ब्राउज़ नहीं किया था, पहले आप ब्राउज़ कर लें कहाँ पर करना है। यहीं पे मैंने सेव करना है तो यहाँ पर मैंने 6 ये देख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वार्निंग डिस्क स्पेस थोड़ी है, कोई बात नहीं, ओके पर दबा दें स्टार्टिंग का। ये हो रही है ये, क्योंकि 643 KB कोई इतने ज़्यादा साइज़ नहीं होता तो इसलिए ये कोई जल्दी हो जाएगा। ये हो गया। अब उसी जगह पर जाते हैं, कहाँ पर ये हुई पड़ी है, ये उसी जगह पर जहाँ पर आपने करनी वहाँ पर। अब इसे ओपन कर लें। अब इसका रिज़ल्ट देखें और इसका रिज़ल्ट देखें। ये ओरिजिनल वीडियो है और ये दूसरी। अब आपको रिज़ल्ट में फ़र्क दिख रहा है? नहीं, लेकिन आप जब खुद ट्राई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि रिज़ल्ट में फ़र्क है कि नहीं। और ये कितना देखे कंप्रेस कर दिया, बिल्कुल ये इतना इस तरह कंप्रेस करता है कि 10 MB की चीज़ हो तो उसे 1 MB में, 100 MB की हो तो उसे 10 MB में। इस तरह की ये जितनी मर्ज़ी आपने वो फिल्म कंप्रेस करनी है कि आपने वो फिल्म ज़रूरी रखनी है या कोई वीडियो लाजमी रखनी है लेकिन उसकी स्पेस बहुत ज़्यादा है तो आप उसे कंप्रेस करके रख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना का मत भूलिएगा। मेरे चैनल का नाम है टेक्निकल पाक।